अस्सलाम वालेकुम। आज हम एयरपोर्ट लेके आए हैं, बहुत ही ज़बरदस्त, और इसकी एक छोटी सी अनबॉक्सिंग करेंगे एयरपोर्ट की, और इसके प्राइस के बारे में बात करेंगे और इसकी क्वालिटी बारे में बात करेंगे। ये एक नॉर्मल एयरपोर्ट तो नहीं है, इसके जो सेंसर वाले हैं ये बिल्कुल सादा जो है वो एयरपोर्ट नहीं है जिस पे बटन वगैरह लगा होता है। तो इस पर जो है एक सेंसर लगा हुआ है, सेंसर से आप इसको डिसकनेक्ट और कनेक्ट कर सकते हैं। ऑटोमेटिक जो है आपको मोबाइल से कनेक्ट हो जाते हैं, और ऑटोमेटिक अगर आप इसको डब्बे के अंदर रख देते हैं तो ये ऑफ़ हो जाते हैं और डिसकनेक्ट हो जाते हैं मोबाइल से। और इस एयरपोर्ट को आप जो है ऑनलाइन बाय ना करें, किसी भी वेबसाइट से ना ख़रीदें, इसलिए कि आपको वहाँ से ये महंगी मिलेगी, जो 3200 रुपये तक की आपको 3000 तक की मिलेगी। और ये आप मार्केट से लें, आपको वहाँ से अच्छे रेट में मिल जाएगी। और ये इसकी एक चार्जिंग केबल है, इसमें आप देख सकते हैं आईफोन का जो जैक लगा हुआ है आईफोन वाला, तो वो इसमें एक चार्जिंग जैक लगा हुआ है, और इसकी डेटा केबल एक छोटी सी है, और आप किसी भी चार्जर को इसमें लगा के इसे चार्ज कर सकते हैं। किसी भी एंड्रॉयड मोबाइल में तो यहाँ से आप लगाएंगे तो उस पर एक लाइट जलने लग जाएगी, तो वो इस तरीके से आप ये चार्ज कर सकते हैं इसे। और इस डब्बे को आप एक दफ़ा जो है चार्ज कर लेंगे तो ये 2 दफ़ा इस एयरपोर्ट को चार्ज करेगी, और बहुत ही अच्छी क्वालिटी की है, आप यहाँ पर देख सकते हैं इसकी। और बात कर लेते हैं इसके एक बटन की, तो इसका मैं बटन आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर एक स्टिकर लगा दी, आपको सामने नज़र आ जाएगा बटन, तो शायद तो ये उतर नहीं रहा, तो मैं इसको यहाँ पे ये देखें बटन है, इसको हम दबाएंगे तो जैसे ही हम इसे पुश करेंगे तो हमारी ये एयरपोर्ट जो है वो चार्जिंग पे लग जाएगी, और हमारे यहाँ पर लाइट शो हो जाएगी। और हम इसको निकाल लेते हैं बाहर। अब देखें ये हम जैसे बाहर निकाला, इसके सेंसर है ऑटोमेटिक जो है, ये अब ब्लूटूथ को ऑप्शन दे रही है कि आप इसे कनेक्ट करें अपने मोबाइल से, और वो हमने अपने मोबाइल से कनेक्ट करके दिखाएंगे। अगर इस डब्बे को आपने एक दफ़ा चार्ज कर लिए, दोनों जो है आपकी एयरपोर्ट जो है ये इस पर 2 दफ़ा चार्ज हो जाएंगी, और आप इसको दोबारा से लगा दें, दोबारा फिर चार्ज कर लें और दोबारा से इस्तेमाल करें, फिर दोबारा लगा लें। लेकिन 2 दफ़ा चार्ज करने के बाद आपको तीसरी दफ़ा इसको आप डब्बे को चार्ज कर लें, या आप इसको बीच में लगा के डायरेक्ट चार्ज कर दें। और यहाँ से हम इसे कनेक्ट कर लेते हैं इस मोबाइल को। यहाँ से मैं इसका जो है ब्लूटूथ को ऑन कर लेता हूँ, उसका कनेक्टिंग का तरीका भी देख लेते हैं, उसके सेंसर का भी देख लेते हैं कैसे वर्क करता है इसका सेंसर। जब तक ये कनेक्ट नहीं होंगे तो इसमें लाइट इस तरीके से शो होएगी, जैसे कि लाल और ग्रीन जो है, रेड और ब्लू जो है लाइट यहाँ पर शो हो रही है, तो ये ऑटोमेटिक जो है जल रही है। तो इसको हम यहाँ पे ये देखें, आप मैंने इस पर ऑन किया तो ये इसका आ गया है कनेक्टिंग का पेयर बनने के लिए ऑप्शन, तो हम जिससे कनेक्ट कर लेते हैं। देखें जैसे ये कनेक्ट हो चुकी है, आप यहाँ स्क्रीन पे देख सकते हैं ऊपर ब्लूटूथ का ऑप्शन भी आ गया है, और एयरपोर्ट की जो है वो लाइट भी जो है बंद हो गई है। अब हमारा जो है एयरपोर्ट जो है कनेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पर हम से कॉल कर सकते हैं, या आप कुछ भी सॉन्ग्स वगैरह सुनना है, या आपने कुछ भी लगाना है तो वो आप उस पर कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमने इसको करना है। तो एक अच्छा एयरपोर्ट है। इसके प्राइस के बारे में बात कर लेते हैं। प्राइस जो है इसकी आपको ये मार्केट में 1100-1200 रुपये का मिल जाएगा तकरीबन, और जिसमें लो क्वालिटी के आते हैं 700-800 के, वो तो बिल्कुल ही जो है लो क्वालिटी होती है। तो इसकी एक क्वालिटी अच्छी है। इस पर सेंसर लगा हुआ है, मैं इस पर दबा के रखता हूँ इसको, तो इसका सेंसर भी देखें, अब देखें डिस्कनेक्ट हो चुकी है ये। अब आप यहाँ मेरे मोबाइल पे भी देख सकते हैं स्क्रीन पे, यहाँ पे देखें डिस्कनेक्ट ऑप्शन आ रहा है, सिर्फ ब्लूटूथ ऑन है। अब दोबारा से मैं इसे कनेक्ट करने की कोशिश करता हूँ, सेंसर पे हाथ रखूँगा तो ये थोड़ी देर में लाइट जलने लग जाएगी। अब देखें लाइट जलने लग गई है, अब जो है ये हमारे मोबाइल से कनेक्ट हो जाएगी। तो इसी तरीके से हम जैसे ये बॉक्स में से लगाते हैं तो ये इस तरीके से लाइट पे सेंसर आ जाता है, और सेंसर जो है वर्क करने लग जाता है, और ये डिस्कनेक्ट हो जाती है। अब देखें हम जैसे ये, अब देखिए डिस्कनेक्ट जो की थी हमने, अब दोबारा से कनेक्ट हो चुकी है। अब ये इसकी लाइट दोबारा से ऑफ हो गई है। अगर आप एयरपोर्ट में एक लगा के रखेंगे तो एक भी आप चार्ज, एक को आप अंदर रख दें और एक आप यूज़ कर लें, ऐसा भी हो सकता है। और दोनों को हमने बीच में रख दिया, हमारा ये देखें डिस्कनेक्ट है। तो अब मैं इसको बाहर निकालूंगा तो ये हमारी जो है कनेक्ट हो जाएंगी ऑटोमेटिक, और ये इसके सेंसर का फ़ायदा है। और बस आपने अपने मोबाइल की ब्लूटूथ को जो है ऑन करके रखना है। हमने इस बाहर निकाल दिया इसे। अब हम जो है इसको एक को ही कनेक्ट करेंगे तो ये थोड़ी देर में जो है ये एक एयरपोर्ट ही कनेक्ट हो जाएगी, और हम इसको एक को ही यूज़ करेंगे, और इसका जो है बैकअप टाइम हमें अच्छा मिल सकता है। अगर हम एक को चलाएँगे, जब हमारी एक ख़त्म हो जाए हम दूसरे को लगा लें तो इसको चार्जिंग भी लगा दें, ऐसा भी हो सकता है अगर आपने लंबे अरसे तक जो है इसे यूज़ करना है। तो वीडियोस को लाइक भी करिएगा, और आपको जो है इस प्राइस में एक अच्छी एयरपोर्ट मिल जाती है। और जो इसके ब्रांडेड हैं वो आपको कम से कम 6000, वो भी नॉर्मल जो हैं, और जो ज़्यादा अच्छे ब्रांडेड हैं आईफोन वगैरह की 20-25 हज़ार रुपये की एयरपोर्ट आती हैं। तो मैं समझता हूँ वो सब फजूल है और पैसे ज़ाया करने वाली बात है। तो इसमें आपने ज़्यादा पैसे ज़ाया ना करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अब हमें दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।